हेलो दोस्तों, तो देख सकते हैं हमारे पास जो सैमसंग A03 कोर है और इसका जो प्रॉब्लम है ये साउंड नहीं आता। जैसे देख सकते हैं ये वॉल्यूम का है, जब वॉल्यूम बटन डाल रहा है तो इधर फुल है, लेकिन कॉल कर रहा है तो कॉल आने के टाइम में वो साउंड नहीं मिल रहा है। तो सिंपली क्या करने का, देख सकते हैं इसमें वॉल्यूम हम लोग रिंगटोन में आया और इधर फुल है, फिर भी कॉल करते तो साउंड नहीं आता। तो इसमें आ जाता है मीडिया में, लेकिन इसमें नहीं आता। और ये देख सकते हैं सिस्टम जो है वो ऑफ है, ये हाइट हो चुका है और उसके कारण ये रिंगटोन भी चेक करके देखते हैं। देख सकते हैं रिंगटोन का भी कोई साउंड नहीं आ रहा। तो इस कंडीशन में हम क्या करने का, इधर देख सकते हैं ये प्रेस करेगा तो एक आई का बटन आता है, वो बटन आपको ऑफ करना है। तो सिंपली उसके लिए बंद करने के लिए आपको देख सकते हैं इधर भी साउंड आता है, और आपको जो MP3 म्यूज़िक होता है तो ये सब काम करता है। तो देख सकते हैं तो इसमें स्पीकर काम करता है, लेकिन कॉल आने का टाइम में काम नहीं करता। और इसमें नोटिफिकेशन भी दिखता है, जो कि ये देख सकता है आई वाला एक बटन है ये। तो कुछ इस तरीके से आपका वही मोबाइल का ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो सिंपली आपको क्या करने का, सेटिंग में जाने का। देख सकते हैं सेटिंग में आने के बाद आपको इधर उधर ढूंढने का तो बहुत टाइम लगेगा। तो सिंपली आपको सर्च वाला बटन में क्लिक करने का, और DO सर्च करने के बाद ही आपको देख सकते हैं डू नॉट ट्रब, ये जो है ऊपर वाला, इसमें क्लिक कर देने का। और आपको इस वाला जो ऑप्शन है ये आपका फ़ोन में ऑन होगा, तो सिंपली इसको ऑफ कर देने का। और आपका ये अभी चेक कर लेने का वॉल्यूम प्लस डाल के, देख सकते हो आई वाला बटन हट गया। तो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आपका जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो गया। और अभी अपन साउंड भी चेक कर लेंगे रेडी हुआ या नहीं। और जो इधर आई बटन था वो भी गायब हो गया। और रिंगटोन चेक करेंगे, देख सकते हैं साउंड आ रहा है, देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से फ़ोन को आपका सैमसंग फ़ोन में ऐसा हो जाता है, तो इस तरीके से रेडी कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसे लगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर दोनों कर देना। चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो देख सकते हो ऊपर का जो आई बटन वो भी हट गया है।